आपका नाम? मेरा नाम संदीप सिंह है और मैं 27 साल का हूँ। तो रीवा से आया हूँ मैं। मुझे स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम थी L5S1 पे, और ये प्रॉब्लम पिछले 6-7 महीने से परेशान कर रही थी मुझे। तो मैंने MRI करवाने के बाद कुछ मेडिकेशन ली और घर पे रेस्ट किया। 1-2 महीने रेस्ट करने के बाद जब मुझे समझ में नहीं आया, दवाइयों का कोई खास असर नहीं दिखा, तो मैंने घर पे एक्सरसाइज चालू की। तो घर पे एक्सरसाइज से मुझे थोड़ा रिलीफ मिला। फिर मैंने अर्पित जैन सर के बारे में सुना और यहाँ फिजियोथेरेपी में आया। मैंने उनके गाइडेंस में फिजियोथेरेपी चालू की। करीब 1.5 से 2 महीने फिजियोथेरेपी करने के बाद मुझे कंप्लीट रिलीफ लग रहा है, और कुछ होम एक्सरसाइज बताया है सर ने, जिससे आगे के लिए भी ये क्यूरेबल रहेगा। और यहाँ से पहले आपने क्या इलाज लिया यहाँ आने के पहले सर मैंने मेडिसिन वगैरह ली और घर पे एक्सरसाइज किया। ठीक है। कई डॉक्टरों को दिखाया, इंदौर में भी दिखाया, भोपाल में दिखाया। सब मेडिकेशन या सर्जरी का सजेस्ट करते थे, और कई लोग सर्जन को भी दिखाया, न्यूरोलॉजिस्ट को भी दिखाया, तो सर्जरी का प्रेफर कर रहे थे। लेकिन यहाँ फिजियोथेरेपी में आने के बाद मुझे काफ़ी रिलीफ मिला। ठीक है। अब आप क्या सारी एक्टिविटीज़ कर सकते सारी हैं? एक्टिविटी कर सकता हूँ मैं। सीढ़ियाँ चढ़ सकता हूँ, वॉकिंग कर सकता हूँ आधे 1 घंटे, आगे और झुकना? आगे झुक सकता हूँ कम्प्लीटली, बैठ सकता हूँ, वेट उठा सकता हूँ प्रॉपर पोस्चर में। तो एक प्रकार से मैं डेली रूटीन अपना फिर से चालू कर चुका हूँ। ठीक है। और आपके विचार स्पर्श क्लिनिक के बारे में? स्पर्श क्लिनिक के बारे में विचार, अब जैसा यहाँ का एटमॉस्फेयर है और सारा स्टाफ जो है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सपोर्टिंग है, और पूरे ध्यान दिया जाता है प्रॉपर। छोटी से छोटी चीज़ पे ध्यान दिया जाता है, सारी चीज़ें सुनी जाती हैं, और जो भी प्रॉब्लम आती है उसको तरीके से सॉल्व किया जाता है। तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट होता है। ठीक है। और कुछ इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है हमको? सर इम्प्रूवमेंट तो कुछ नहीं ठीक है।